पे बस यही घटिया वाला गिफ्ट दिलाता। चलो मैं तुमसे कभी बात नहीं करूंगा, जाओ, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ। दोस्तों आज तो इस लड़की ने मेरी बहुत ही ज्यादा बेइज्जती की थी, लेकिन इसकी मैं आज औकात दिखा के रहूंगा। इसने आज मुझसे गिफ्ट मांगा था, लेकिन मेरे पास इतने पैसे ना होने के कारण मैं सिर्फ एक अच्छा सा गिफ्ट 10 रुपए के लेके गया था, लेकिन उसने वो फेंक दिया था। लेकिन दोस्तों आज मैं इतना खतरनाक इसको गिफ्ट बना के दूंगा जो कि इसने कभी देखा भी नहीं होगा। और दोस्तों ये लड़कियां ना बहुत ही बड़ी रंगबाज होती है, अपने आप को पता नहीं क्या समझती है, लेकिन हम लड़कों को प्यारे कभी भी नहीं समझती है। लेकिन आज मैं अपनी गर्लफ्रेंड को इतनी अच्छी बना के दूंगा गाड़ी, जो कि उसने अपने जीवन में कभी भी नहीं सोची होगी। तो दोस्तों पाली गाड़ी अपनी बन चुकी है, अब पता नहीं मेरी गर्लफ्रेंड किसके साथ होगी। चलो उसको मैं फोन लगा देता हूँ। चलो पाली गाड़ी दोस्तों बन के रेडी हो चुकी है। तब तक दोस्तों तुम वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और देखो पीछे मेरी गर्लफ्रेंड बैठ चुकी है।